हाँ जी, तो रिवीजन प्रोसेस में हम लोगों ने अभी तक जो रिवाइज किया है, फर्स्ट लेट अस रिवाइज अ बिट ऑफ द मैटर एंड देन वील कम टू द क्वेश्चंस अगेन, राइट? सो दिस इज वी हैव रिवाइज्ड टिल नाउ फॉर द चैप्टर सेल व्हिच इज देयर इन योर आरटी वन एज द ओनली चैप्टर फॉर योर रिविजन टेस्ट वन, राइट? दैट इज गोइंग टू बी हेल्ड ऑन मंडे, राइट? सो देयर फ्रॉम द चैप्टर सेल वी हैव रिवाइज्ड यस्टरडे अबाउट द प्रोकैरियोटिक सेल, व्हाट टाइप ऑफ अ क्वेश्चन कैन बी देयर फ्रॉम द प्रोकैरियोटिक सेल्स, ठीक है? तो उसकी सारी डिस्क्रिप्शन हमने कल पढ़ी. आज हम बात कर रहे हैं अबाउट द यूकैरियोटिक सेल. सो व्हाट इज दिस यूकैरियोटिक सेल? दैट इज एन एडवांस्ड सेल. यस, इट्स एन एडवांस्ड सेल हैविंग द मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल्स, हैविंग द क्रोमोसोम्स व्हिच आर मेम्ब्रेन बाउंड, दैट इज अ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट अराउंड इट. ओके, सो यूकैरियोटिक सेल्स दैट हैव द मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल्स एज वेल. All the cell organelles, depending upon their functions, they have been provided other names as well. Okay, and along with them, their functions. So, what are the various organelles? First of all, let us start with the brain of the cell, that is nucleus. What is the other name of the organelle? Brain of the cell. This is called as the brain of cell. The nucleus has the special features that it has a double membrane and the several parts which are present inside, that is of the nucleus. What are the functions of this? Controls the cellular activity. It has the information. It has all the information of the various characteristics. Helps in the division of the cell. Okay, division of the cell, and if the organism is single cell, then obviously reproduction will be there, right? So this is the first organelle, that is the brain of the cell. It carries all the information of the characteristics and also it helps in the division of the cell. This is the first step that the cell's nucleus divides and then only the cell will undergo the division. Okay? Second kaun sa hai? Mitochondria. What is the other name for this? Why it is called so? This is powerhouse of cell because it helps in the ATP synthesis. ठीक है, ATP synthesis में help करता है, that's why, right? ATP synthesis में कौन सी unit help करती है mitochondria की? कल हमने जो एक case study question किया था, उसमें there was one word which I used at the end of the passage, if you remember, that is the inner membrane, that is a folded membrane that also has the cristae, that are the inner foldings. And on those inner foldings, there are some racket-shaped structures involved. What are those? In the passage we read, na? Passage mein kal maine aapko clue points likhe the, to maine wahan pe bhi likha tha racket-shaped structures. Racket shape means something like this, racket shape. Hai na? So these are called as the oxysomes. What are these? Oxysomes. These are the oxysomes. This is a single oxysome, racket shaped structure, which is arranged on the cristae. Cristae ke upar numerous of the oxysomes jo hai wo present hote hain, and they are actually the things which are involved in the ATP synthesis. Okay, jo ATP banna hai ya dusri forms mein se conversion aana hai, ATP banna hai to wo oxysome ki madad se hona hai. Theek hai ji, what is the next? Mitochondria ke saath Golgi bodies. Okay, first is ER, let's say endoplasmic reticulum, because these are connected. पहले endoplasmic reticulum जो है वो अपना role play करती है, तो उसके बाद ही Golgi अपना काम कर पाता है. हाँ जी, so what is the other name of ER? That are the two types. What is this? Is the skeleton of the cell. This acts as the skeleton of the cell. It provides the framework. जैसे हमारी बॉडी में स्केलेटन सिस्टम क्या है, फ्रेमवर्क देता है, ऐसा ही ये सेल को फ्रेमवर्क देता है, एंड दैट इज द ईआर. ओके, टू टाइप्स, एसईआर एंड आरईआर. अकॉर्डिंग टू इट्स टाइप, व्हाट आर द रोल्स? आगे फर्दर एसईआर क्या करता है? दिस इज अ स्मूथ ईआर विदाउट राइबोसोम. सो व्हाट इज द सिंथेसिस? इट हेल्प्स इन लिपिड्स ट्रांसपोर्टेशन एज वेल एज द सिंथेसिस एंड ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द लिपिड्स. एंड व्हाट इज द रोल ऑफ आरईआर देन? Yes,
प्रोटीन्स का सिंथेसाइजेस तो कर रहा है राइबोसोम, लेकिन उसके बाद उसकी टेम्परेरी स्टोरेज और जो क्या कहते हैं उसका ट्रांसपोर्टेशन जो है दैट इज मेड बाय द आरईआर. देन आफ्टर दिस टेम्परेरी पैक कर दिया ईआर ने, फिर फाइनल पैकिंग कौन करता है? गॉल्जी बॉडीज, गॉल्जी बॉडीज और द गॉल्जी अपरेटस और द गॉल्जी कॉम्प्लेक्स. दीज ऑल मेक्स अप व्हाट, जस्ट होल्ड ऑन फॉर अ सेकंड. बैक टू दिस गॉल्जी अपरेटस दैट इज ऑल्सो टर्म्ड एज स्टोरेज एंड पैकेजिंग हाउस ऑफ द सेल. स्टोरेज एंड पैकेजिंग हाउस, व्हाट इज द रोल ऑफ इट, व्हाट आर द फंक्शंस? इट्स नॉट दैट परमानेंट, बट यस, पैकिंग ऑफ द मटेरियल्स फ्रॉम द राइबोसोम्स, फ्रॉम द ईआर, इन सब चीजों से. सिक्रीशन ऑफ एंजाइम्स, डिस्पैचिंग देम टू द वेरियस रिक्वायर्ड साइट्स. हाँ, दैट इज बाय द साइटोप्लाज्मिक मूवमेंट, बट दिस इज पैकेजिंग ऑफ द, ये एक लिख सकते हैं आप इसमें फंक्शन, पैकेजिंग, स्टोरिंग फॉर मोर टाइम पीरियड एज कम्पेयर टू द ईयर. ठीक है, और इसमें क्या आएगा फंक्शन? यस, लाइसोसोमल फॉर्मेशन इज मेड बाय दिस. लाइसोसोम्स आर फॉर्म्ड बाय द मीन्स ऑफ द गॉल्जी. एनीथिंग एल्स? सिक्रीशन करके ही इन्होंने पैकेजिंग की है ना, मतलब इनका जो सिक्रीशन जो इनके अंदर का सामान था वो सारा थ्रू द सिस्टर्न है, थ्रू द ट्यूब्यूल्स वेसिकल्स में पैक हो गया. ठीक है, अपने में से निकाला तभी तो वो पैक हुआ, तो अपने से निकालना दैट इज सिक्रीशन इटसेल्फ, है ना. हॉर्मोन्स एंड एंजाइम्स, एंजाइम्स व्हेन पैक्ड इन अ सिंगल मेम्ब्रेन लाइसोसोम. इफ इट इज ऑल द डाइजेस्टिव एंजाइम्स व्हिच आर पैक्ड, इट इज लाइसोसोम. इफ इट इज ऑल द एंजाइम्स विच आर इन्वॉल्व फॉर द फ्यूजन ऑफ द फीमेल गेमीट्स वॉल्स, है ना, ओवा की मेम्ब्रेन्स को अगर फ्यूज करने की बात आती है तो वहां पे एक स्ट्रक्चर बनता है कॉल्ड एज एक्रोसोम, विच इज प्रेजेंट एट द टिप ऑफ द मेल गेमीट्स. मेल गेमीट्स व्हेन दे पेनिट्रेट इनटू द वॉल्स ऑफ द फीमेल गेमीट, देयर इज एन एक्रोसोम, अ सैक लाइक स्ट्रक्चर विच हेल्प्स इन द पेनिट्रेशन. ठीक है, वो उसकी थिक वॉल्स को डिजोल्व करने में हेल्प करता है, तो दैट इज एक्रोसोम. एक्रोसोम भी किसने बनाया? गॉल्जी. ठीक है, सो दीज आर द रोल्स. नाउ नेक्स्ट, व्हाट इट इज लाइसोसोम. लाइसोसोम्स का अदर नेम क्या है? यस, इट इज कॉल्ड एज अ सुसाइडल बैग. लाइसोसोम्स आर, व्हाई दे आर कॉल्ड एज सुसाइडल बैग्स? यस, दे बर्स्ट ओपन एट द टाइम ऑफ द इमरजेंसी एंड हेंस रिलीजेस एंजाइम to digest the whole of the cell. It seems as if the lysosome bursted open and has engulfed the whole of the cell mass. Aisa laga, dekhne mein aisa lagta hai ki jaise ye aisa phuta, burst open hua aur sara ka cell kha gaya. Sara ka sara cell kha gaya, engulf kar liya. Theek hai, it seems, it is actually not that. So that is why it is called as a suicidal bag. Theek hai? And function kya hai? That is at the time of emergency. It finishes out all the cell mass. मतलब ये खत्म कर देता है cell mass को in case any infections are taking place. ठीक है, जैसे कोई viral attack आया है, अगर कोई एक cell पे है तो उसको cure करने के लिए साथ वाले cells क्या करेंगे? Lysosomes में bursting show कर देंगे. क्यों? क्योंकि अगर एक जगह पे cells हमारे infect हो गए, साथ वाले सारे cells lysosome से अपने आप burst हो जाएं, तो वो खत्म हो जाएंगे, repair हो जाएंगे बाद में. लेकिन अगर infection बढ़ गया तो बहुत ज्यादा damage हो जाए. So that is the first mean of the you can say fighting with the foreign things that which are not of your body, but again that depends that the infection will be continued or not. ठीक है, what next? Vacuoles. Vacuoles of how many types you have studied? What are the three types of vacuoles? Sap vacuole, contractile vacuole, and food vacuole. There is also one fourth vacuole, that is a gas vacuole. Gas vacuoles are also there. What are the gas vacuoles? These are only the air trapped vacuoles or the empty parts. Okay, air trapped means because the cytoplasm is moving, you know, that keeps on moving, cytoplasmic streaming jo hai wo dikhate rehta hai. So cytoplasm move karte rehta hai, uski wajah se kya hai, there are sometimes air getting trapped within the cytoplasm which leaves a clear zone, एक खाली जगह.
ठीक है, जैसे सिंपल है, अगर आप प्लेट में ऑयल लेते हैं और ऑयल को ऐसे ऐसे प्लेट को रिवॉल्व करो, ठीक है, तो वो ऑयल भी कहीं कहीं से निकलेगा, कहीं कहीं से नहीं निकलेगा। फिर वापस सेकेंड टाइम निकालोगे, हो सकता है वो जगह कवर हो जाए, कोई और नमी क्रिएट हो जाए, समथिंग लाइक, है ना। सो व्हेन यू आर रोटेटिंग द प्लेट लाइक दिस एंड द ऑयल इज ऑल मूविंग अराउंड, देयर आर सर्टन एयर फिल्ड गैप्स दैट इन अ सेल विल बी कॉल्ड एज अ गैस वैक्यूल्स। गॉट इट? हाँ जी, तो हमारे पास चार वैक्यूल्स आपने पढ़े अभी, सैप वैक्यूल, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, फूड वैक्यूल, गैस वैक्यूल। ओके, एंड आउट ऑफ दीज विच इज द वैक्यूल हैविंग अ सिंगल मेम्ब्रेन? सैप वैक्यूल। व्हाट इज द अदर नेम ऑफ द सैप वैक्यूल? बिकॉज ऑफ इट्स प्रेजेंस इन द सेंटर इट्स ऑल्सो कॉल्ड एज अ सेंट्रल वैक्यूल। व्हाट इज द नेम ऑफ द मेम्ब्रेन अराउंड इट? Tonoplast, very right. So this is the vacuole of the four types. Food vacuole and gas vacuole are permanent or temporary? Temporary. Food vacuole is seen in which organisms? Name some. Amoeba. Amoeba, that will be when it catches the food, only then the food vacuole is created. Okay. So is tarah se vacuoles. Okay. You can write other names nahi hai isme, but otherwise four types hain. Theek hai? Other names are not there and individually har ek ka function aayega. हाँ जी अश्मित, हाँ जी अश्मित जी, व्हाट डू यू वांट टू आस्क? थोड़ा तो मैम बोर्ड पर करोगे मैम? बेटा वैक्यूल्स में मैंने लिखा नहीं है कुछ, बिकॉज़ देयर इज नो सच अदर टाइप, सॉरी अदर नेम फॉर द वैक्यूल, बट इट इज द फोर टाइप्स ओनली एंड इंडिविजुअली हैविंग द फोर फंक्शंस फॉर ईच। ओके मैम, वो डायग्राम, डायग्राम, अच्छा एक मिनट, just wait. Plastids, in the case of the plants, plastids are of three types, that are leucoplast, chromoplast, chloroplast. Chloroplasts are the green colored plastids. Okay, now what is the other name for these? Kitchen of the cell, because they prepare their food, right? And what is the function? Helps in photosynthesis, hai na, that is helps in photosynthesis or helps in the synthesis of its own food. वो photosynthesis का ही process आ गया ना, trapping sunlight, preparing of the food, everything. हाँ जी, got it? Leucoplast. हाँ जी. हम organelles में vacuoles में लिखने? हाँ लिखने हैं, vacuoles लिखने हैं, बिल्कुल लिखने हैं. Vacuoles का other name नहीं है ना, तो इस table में नहीं continue हो रहा था, तो I continue with this. Okay. हाँ जी. What else? Centrosome is the organelle which is not there in your text as such, but it is a centrosome is a cell organelle found in the animal cells and it helps in the cell division. Yes. And other organelle, outer coverings. Outer coverings में हमने दो पढ़ी हुई है, membrane and the wall. That is पहले जो हमने concept पढ़ा था prokaryotes का, same to same यहाँ पे भी partially you can say permeable, selectively permeable is the membrane called as cell membrane and selectively fully permeable is a membrane called as cell wall. Semi ka hi aage type aa jata hai selective. Theek hai, semi means half permeable. Yes, agar wahan pe options mein semi, selectively, fully and impermeable sab aata hai to selectively. Agar wahan pe selectively term nahi aata, semi aata hai to semi. सेम है, सेल मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा लेमा, सेम टर्म. ठीक है, गॉल्जी क्या है? एक्रोसोम प्रिपेयर करता है, जब ये अपने वेसिकल्स तैयार करते हैं ना, वेसिकल्स क्या है, जैसे सिस्टर्ने में से सारी सिक्रीशन निकली, टिब्यूल्स में चलेगी, वेसिकल्स में पैक होगी, अब ये वेसिकल्स तोड़ के साइड पे कर देता है, ऐसे कर रहे हैं, तो जो वेसिकल्स पैक हुए हैं पाए, ये लाइसोसोम और एक्रोसोम, अगर उस वेसिकल के अंदर सिर्फ डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं जो कि पूरे सेल को खत्म कर सकते हैं तो फिर वो लाइसोसोम कहलाएगा. ठीक है, अगर उसके अंदर वो एंजाइम्स पैक हुए हैं जो कि फीमेल गैमेट की वॉल्स को खत्म करने के लिए यूज किया जाएगा, तो उसके अंदर उस तरह के अगर एंजाइम्स प्रेजेंट है, सो इट विल बी हेल्पिंग इन दैट एंड हेंस फॉर्मिंग द एक्रोसोम व्हिच गेट्स डिपॉजिटेड ओवर द हेड ऑफ द मेल गैमेट. ठीक है, हाँ जी, गॉट इट? हाँ जी, एनी कंफ्यूजन?
राइबोसोम रहता है, राइबोसोम भी लिख लो। राइबोसोम्स का अदर नेम क्या है? दीज आर ऑल्सो कॉल्ड एज प्रोटीन सिंथेसाइजिंग फैक्ट्रीज, कॉल्ड एज प्रोटीन सिंथेसाइजिंग फैक्ट्रीज। ओके, प्रोटीन सिंथेसाइजिंग फैक्टोरीज। व्हाट इज द रोल इन द सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन्स? ठीक है, सो दिस इज अ लिस्ट ऑफ द वेरियस सेल ऑर्गेनेल्स अलोंग विद द पार्ट्स ऑफ द यूकेरियोटिक सेल। एंड सो नाउ लेट अस सी इफ वी हैव टाइम, वी हैव वेरी लेस टाइम अगेन। हाँ जी, क्या कह रहे?